व्हाट्सअप हाय एवरीवन, कैसे आप सब लोग। आई होप कि भाई सब बढ़िया होंगे। सो आज फाइनली मतलब मैं अपने घर पे ही हूँ, मतलब वही समझ लो जो भी एक से थे। सो आज मैं मतलब बहुत दिनों से मुझे कमेंट आ रहा था भाई कि आप हेलमेट की जो माउंट जो भी है फिटिंग वगैरह वो कैसे क्या करूँगे, मतलब कैसे किए। मतलब मैं 2-3 वीडियो मैंने कमेंट देखा था बट मैंने उतना ये माइंड नहीं किया। तो अभी पहले वो फिटिंग वगैरह के बारे में मैं बताता हूँ। तो अभी तो भाई आप बोल रहे होंगे कि घर पे कौन स्लिप्स पहनता है, तो मैं घर पे नहीं था अभी तक के। तो मैं अभी कॉलेज गया था, कॉलेज का थोड़ा काम वगैरह था हमें, तो कॉलेज का काम वगैरह करके हम घर पे आए हैं। अभी बताता हूँ, पहले जाते हैं वो रूम में, फिर वहाँ पे भाई पूरा पूरा ये दिखाते हैं, मतलब वहाँ पे हेलमेट रखा है। ओ भाई यहाँ पे तो पूरा कचरा फैला है, पहले ये साफ करते हैं, रुको। तो चेक कर सकते हैं भाई, ये अपना हेलमेट है, ये अपना मतलब गोप्रो का भी माउंट है सीधा साफ, मतलब पूरा। अभी क्या मैं पूरा क्लियर करवाता हूँ, 2 मिनट रुको। मैं धीरे धीरे पूरा आपको शो करवाता हूँ। मैंने सबसे पहले ये मतलब हेलमेट जो है ये सबसे पहले परचेज़ किया था 1800 में। स्टर्ट का हेलमेट है भाई, चेक कर लो। हाँ, इसके अंदर की मैचिंग भी मतलब पहले मेरे को बहुत प्यारी लग गई थी, आप चेक कर सकते हो। यहाँ पे अभी उतना ब्राइटनेस नहीं है बट मैं ब्राइटनेस शो करवाता हूँ, चेक करो। मैं आपको इसके अंदर का माइक फिटिंग सब बताता हूँ आपको प्रॉपरली, चेक कर लो। प्रोवाइज़र पे मैं भी दिख रहा हूँ भाई साहब, अच्छा है। सो अपने गोप्रो का भी मैं फिटिंग सब समझाता हूँ। तो चलो पहले चेक करते हैं भाई। ये चिन माउंट है, ये आप अप्रॉक्स मुझे 500 तक मिल गया था। सो चिन माउंट चेक कर सकते हैं। ये जो आगे के मैं ये आगे के भी ओपन करके दिखाता हूँ, नहीं भाई मतलब कर सकते भाई। ये चिन माउंट है और ये गोप्रो का अपना वायर है, चेक कर लो। मतलब अपना माइक का सॉरी ये माइक का है। सो इसके सामने भी एक कनेक्टर लगता है, वो सब मैं अभी आपको प्रॉपरली शो करवाता हूँ कैसे माइक का अगर फिटिंग करना है तो माइक की कैसे फिटिंग करेंगे। तो भाई 100% वर्क होगा ये, जो मतलब माइक की जो भी फिटिंग है ना 100% वर्क होंगी। चेक करो, जो मैं माइक की मतलब फिटिंग्स बता रहा हूँ वो 100% वर्क होंगी, चेक करते हैं। पहले मैं आपको बाहर से कैसे फिट करना मैं प्रॉपरली शो कर देता हूँ। अपना वायर जो ये जो कनेक्ट करना का जो माइक का वायर है ना भाई, उतना ही छोड़ो। ये देखो मैंने अपने अकॉर्डिंग छोड़ा है कि मेरे को मतलब मेरा गोप्रो यहाँ पे फिक्स होता है, मतलब इतने ऊपर कि मुझे वाइज़र से अंदर से भी दिख पाता है कि विजिबिलिटी अच्छी आती है क्या। इस हिसाब से मैंने अपना ये जो चिन माउंट है ना उस हिसाब से सेट किया है। जब चिन माउंट यहाँ पे सेट होता है ना तब अपनी विजिबिलिटी मतलब गोप्रो यहाँ पे फिक्स होता है। तो मैंने अपने अकॉर्डिंग ये वायर फिक्स किया है भाई। इस वायर की कोई ये बातें नहीं है। हाँ, मेन टॉपिक ये है कि अपना जो माइक है वो कहाँ सेट करना है, तो मैं आपको प्रॉपरली बताता हूँ। सब ये माउनो का माइक है, चेक करो ऐसा कुछ रहेगा। ये भी अराउंड 500 तक आ जाएगा भाई। इसमें कनेक्टर सब रहता है। तो मैं मतलब डिसाइड करूँगा, मतलब ये मैंने तो ये डिसाइड किया था कि यही माउनो का माइक परचेस करना। तो भाई ये मेरे को मतलब अच्छा खासा पड़ गया। इसको ओपन करके दिखाता हूँ, इसमें अलग माइक फिक्स है। मैंने ये 2 ऑर्डर किए थे, तो ये एक अपने पास है एक अंदर है। तो इसको पहले ओपन करते फिर दिखाता हूँ। चीज़ माउनो माइक भाई, वायर की मतलब देखो लेंथ भी बहुत बड़ी है भाई। देखो मैं चेक करवाता हूँ, 1 सेकेंड। ये देखो भाई, मतलब माउनो का माइक का जो ये है वो भी भाई बहुत बड़ा है वायर, चेक कर लो भाई। इतना बड़ा वायर की मतलब इतने बड़े वायर की तो कोई ज़रूरत नहीं है हमें। सबसे मेन है ये माइक, इसके ऊपर नहीं क्या मतलब एक कटन आएगा छोटा सा, नहीं क्या कॉटन टाइप समझ लो आप। अभी तो मैंने वो कटन हटा दिया है, वो कहाँ घूम गया मुझे पता भी नहीं भाई। सो ये माउनो का माइक है, ये कनेक्टर चेक करो। ये कनेक्टर, अरे ये कनेक्टर भाई सेम ही है दोनों, ओके। सो वो मैं मतलब भाई अनइंस्टॉल करूँगा तो बहुत मतलब ये होगा। तो उससे अच्छा मैं आपको यही से समझाता हूँ। इस मेन टॉपिक हमें ये जो कनेक्टर है अपने अकॉर्डिंग सेट करना है। एंड सेकेंड थिंग जो ये माइक रहेगा भाई, चेक कर लो पहले, ओके। जो ये माइक रहेगा कनेक्टर यहाँ पे सेट करेंगे और आपको ये जो पैडिंग है ये पूरा ओपन करना पड़ेगा। सो पैडिंग वगैरह चेक कर लो पूरे अंदर से। सो यहाँ से मतलब कनेक्टर आ गया है, चेक कर लो, ठीक है भाई। ये ऐसी पैडिंग यहाँ पे मतलब स्टेप रहती है, तो पैडिंग यहाँ से निकल सकती है, चेक कर लो। ये देखो
ऐसे हुक रहते हैं, इनमें से निकाल देता हूँ पैडिंग, फिर पूरी पैडिंग निकाल के बाद आपको बताता हूँ। कनेक्टर अभी पैडिंग चेक करवाता हूँ। ये देखो मैंने पैडिंग निकाल ली। ये देखो ऐसे स्टेप्स रहते हैं, ये यहाँ पे फिक्स हो जाता है। सो ये कनेक्टर है भाई, इसके पीछे से देखो यहाँ से, मतलब देखो मैं आपको समझाता हूँ। ये कनेक्टर है, ये कनेक्टर यहाँ से कनेक्टर बाहर दे दिया, यहाँ से पूरा घुमा के, ये देखो यहाँ से भी पैडिंग निकलती है, चेक कर लो पूरा वायर देखो, वायर दिख भी रहा है देखो। ओके, पूरा घुमा के जितना आपको लगता है उतना यहाँ से पूरा घुमा के ये पैडिंग रहेंगी। ये ओपन मत कर लेना भाई, लोचे हो जाएंगे पूरे फालतू में। सो यहाँ से घुमा के पूरा इधर लाना है। ओके, एंड सबसे मेन टॉपिक यार, इसमें यहाँ पे लाने के बाद ये मेन है, देखो ये ऐसा फिक्स होता है। ओके, सो ऐसा भी ये ऐसा फिक्स होता है। तो आपको क्या करना है भाई, मतलब ये जो है ना, चेक कर लो, रुको एक सेकंड, इसको ऐसे रख देते हैं। पहले ऐसे वायर लाना है यहाँ तक, फिर इसके इनर मतलब अंदर डालना है। कोई करेगा भाई गलती कि इसके आगे से वायर लेना, लेकिन इसके आगे से मत लेना भाई। ये जब यहाँ पे पैडिंग अपन फिक्स करते हैं ना, तो कटने का डर रहता है। वायर कट गया तो भाई लोचे हो जाएंगे, फिर मतलब फालतू में ये हो जाएगा। फिर यहाँ से लाने के बाद चेक करो, यहाँ से माइक लाएंगे। ओके, यहाँ से अंदर डालेंगे, मतलब यहाँ से अंदर पूरा इनर लेंगे। फिर ये जो फॉर्म है यहाँ से भाई, मतलब सबसे मेन है, कट तो करना पड़ेगा। अभी मैं बाहर निकल नहीं रहा क्योंकि मैंने बहुत अंदर तक फिक्स कर दिया भाई। चेक कर लो, आपको चेक करो तो ये देखो, ये कॉटन, ये मैंने, आप सोच रहे होंगे कि मैंने ये फाड़ने के लोचे क्यों कर रहे होंगे भाई, सबसे मेन है यार। हाँ, इसको आपको कट तो करना ही पड़ेगा। इसको अगर नहीं कट करूँगे तो मैं 100% तो नहीं, मतलब बहुत बता रहा हूँ आपको कि मतलब अंदर तक वॉइस आती है भाई, इसलिए मैंने नहीं किया। और भाई कोई गलती मत करना है यहाँ से कट करने का भाई, यहाँ से कट कर लो यार। यहाँ से कट करेंगे तो पूरा अंदर का ये जो कुशनिंग रहता है ये पूरा अंदर तक आता है। तो देखो चेक करो, ये पूरा मैंने अंदर तक, ये देखो यहाँ समथिंग, ये देखो यहाँ पे माइक आया। अरे ये जो पोर्शन रहता है भाई, सीधा ये जो पोर्शन रहता है सीधा माउथ के साथ रहता है। तो माउथ के साथ रहता है तो पूरा अपनी कंफर्टेबली वॉइस आएंगी, मतलब जैसी वॉइस आ रही है वैसे कंफर्टेबली जाएंगी। तो कोई मतलब प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आप वैसे फिक्स कर सकते हो, नो प्रॉब्लम रहेंगी, कोई प्रॉब्लम नहीं रहेंगी, कोई ये नहीं रहेगा। एक सेकेंड देखो, चेक करो तो भाई गिर गया। सो और इसको थोड़ा, ये वायर जो कहता हूँ ना, ये जो वायर छोटा है भाई, ये थोड़ा लूज़ ही रखना। लूज़ रखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं रहेंगी। ये लूज़ है अभी देखो मेरा, मैं फिक्स भी करूँगा तो मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं जाएगी। और मैं इसको पीछे से इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि पीछे से करेंगे भाई तो प्रॉब्लम नहीं आएंगी। और ये टेप वेप का कोई लोचा नहीं भाई, वो फटते जा रहा था। मेरा हेलमेट बहुत पुराना हो गया, 1-1.5 साल हो गया मिनिमम, तो चल ही रहा है भाई। हर बंदे कहते होंगे कि ये पैडिंग लगाओ, ये लगाओ, नहीं तो वॉइस तो आएंगी। भाई साहब, वो पैडिंग लगा के कोई खर्चा बढ़ाओ मत यार, नॉर्मल है, बस समझने की बात है। एक बार आप समझ जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो पैडिंग आप सब लोग कह रहे थे, मतलब सब लोग, मैंने बहुत से जगह वीडियो देखा कि ये जो पैडिंग है, तो वो पैडिंग इम्पोर्टेंट है। नहीं भाई, उतना इम्पोर्टेंट नहीं है जितना मैं चाहता हूँ भाई। सबसे मेन तो मेरे हिसाब से विंड नॉइज़ क्या तो प्रॉब्लम था ना, तो मैंने क्या किया आपको मैं प्रॉपरली समझा देता हूँ। जैसे कि ये चेक करो, ये माइक है ब्रो। ओके, ये माइक है, तो आपको ये माइक को क्या करना पड़ेगा, पहले जो माउनो का माइक है, ओके, सो माउनो के साथ नहीं, क्या हमारे पास पहले ये आएगा, क्या बोलते हैं, इसके ऊपर का कटन मिलेगा आपको। वो कटन तो रहने देना। और सेकंड थिंग, आप नॉर्मली समझा सकते हो, ये चेक करो, ये ऐसे टाइप का नहीं, क्या कोई कुशनिंग मिलेगा जैसे आपके सोफा कवर में। भाई मैंने तो सोफे को फाड़ के निकाला है, सच बता रहा हूँ। जैसे सोफा कवर में रहता है, सोफे में, और ब्लैंकेट, मतलब वो कैसे बोलते हैं ना, गद्दा वगैरह नहीं क्या, उसमें जो फॉर्म रहता है ना, वो बहुत वर्क करता है भाई। कोई कॉटन लगाता, कोई कुछ करता भाई, कोई डेड कैट लगाता भाई। ये सब मत लगाओ यार, फालतू में उल्टा खर्चा हो रहा। उससे अच्छा आप एक ही काम करो, ये लो माइक माउनो का, 500 रुपये का। देखो चेक करो, 500 का चिन माउंट आता है, 500 रुपये का हो गया। हाँ, 1000 रुपये हो गए, मतलब 1000 के अंदर भाई खर्चा हो जाएगा। ये माउनो का माइक परचेस कर लो, जिसका सपोर्ट कर लिया। ये माउनो के माइक के साथ आपको क्या करना है, पैडिंग लेना है।
जैसे इसके साथ जो कुशन ये मिलेगा फम मिलेगा, और जो क्या कहते हैं पतला एकदम थिक लेयर मत करना, एकदम पतली लेयर से नीचे इसको कवर कर देना। कैसा, पहले जो इसमें माउनों के साथ जो ये मिलता है, क्या कहते हैं, उनके साथ कुशनिंग मिलती है, वो एक हो गया। और ये जो माउनों के साथ कुशनिंग मिलती है वो एक फिक्स कर देना, और जो भी फॉर्म आप लगाते हो इसको एकदम पतली लेयर में कवर कर देना। और भाई सिंपल है, फिर उसके बाद इसमें फिक्स करवा दो, तो वो हो जाते 3rd, मतलब 3 बार पैकिंग हो जाती। तो उससे भाई वॉइस तो क्या बाहर की, मतलब अच्छी वॉइस भी नहीं आएंगी अंदर, फालतू की जो ट्रैफिक की वॉइस रहती है वो भी नहीं आएंगी, विंड नॉइज़ भी नहीं आएंगी, कुछ नहीं। सो मैं आपको भाई रिकमेंडेड करूँगा कि मतलब आप डायरेक्ट कर लो भाई, इतना कोई खर्चा नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, आप कर लो, बिंदास कर लो, पूरा फुल टू एक नंबर होगा। सो अभी मेरा मतलब मैं ये भी ओपन कर सकता हूँ, चेक कर लो अपना माउंट, मैं ये पूरा ओपन करके बता सकता हूँ, बट ये कोई फुला फालतू का है भाई, सीधी सा बात। यहाँ से माई कनेक्टर छोड़ दो, जहाँ से कनेक्ट होता है, ओके, सीधा घुमा के इधर डाल दो, ओपन कर लो, हो जाएगा। तो अपना वीडियो यही तक है, करते हैं एंड। सो आज के साथ अपना वीडियो यही था। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो तो भाई हैंडल चेंजिंग या फिर अंडर वैली के हिसाब से लेंगे। अंडर वैली में सोच रहा हूँ लगाने का, बट भाई अंडर वैली पे भी खर्चा लंबा, मतलब अच्छा खासा तगड़ा सा खर्चा हो रहा। तो बाहर भाई थोड़ा काम चालू है, गार्डन कटिंग हो गई है, जो भी एक सब, इसलिए वॉइस आ रही है, तो वॉइस को थोड़ा छोड़ दें। सो हमें अपना अंडर वैली भी लगाने वाले हैं, तो नेक्स्ट वीडियो अच्छा खासा आएगा। मैं संडे को छोड़ रहा हूँ, सोच रहा हूँ कि जाने वाला हूँ आज, मतलब कल ही संडे है, सोचता कि कल वीडियो बनाते हैं, परसों तक आ जाएगा अपना वीडियो। ये वीडियो तो अभी शाम को ही अपलोड हो जाएगा। तो गाइस बने रहना हमारे चैनल पे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसी के साथ बने रहना हमारे चैनल पे। अभी के लिए टाटा एंड बाय बाय गाइस, एंड सब्सक्राइब करना भूलना मत। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।